তোমাদের ভালোবাসায় প্রাণ ভরেছি। वो कल वगैरह बहुत ठीक हो गया मेरे प्यारे दोस्तों। अब सीधा मुद्दे पे आता हूँ और हमारे वेस्ट बंगाल का पॉपुलर हमिंग वाइब्रेशन शुरू करता हूँ। जय मां दुर्गा साउंड प्रेजेंट। हमारे सेटअप के सामने से दूरी बनाइए क्योंकि अब होने जा रहा है इस साल का धमाकेदार और दमदार स्पीकर चेक। मिक्सर का नाम भी सुन लीजिए दोस्तों, दीनू भाई म्यूजिक प्रोडक्शन ऑन द से। तो चलो आओ। बात तुम सबका बाप यहाँ पे मौजूद है। जय मां दुर्गा साउंड प्रेजेंट। मेरे सामने टिकने के लिए तुम लोगों के पास दम नहीं है क्योंकि मैं अपने दम पे बना हूँ, किसी की बाप की मेहरबानी से नहीं बना हूँ। मेरी औकात को जानना है तो आओ मेरे सामने। दीनू भाई म्यूजिक प्रोडक्शन फ्रॉम उंदा से। फीके पड़ जाओगे फीके, कभी मेरे सामने टिक नहीं पाओगे। अब तू गया बेटा, अब तू गया बेटे, तेरी औकात में देखा पाऊंगी।